और इसमें रैम डालना है। तो इसके सारे पैसेज निकले हुए हैं और इसको अब निकालो। नीचे से सारे पेज निकलो और आप इसके अंदर इसके जो ट्रैक है, जैसे यहाँ पे ये कीबोर्ड का है और टच का है। कीबोर्ड हो गया और ये टच का, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टच और ये कीबोर्ड का ट्रैक है, ठीक है। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि ऐसा लग रहा है कि रैम इनबिल्ट है, ठीक है। पर ओपन करके और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो CPU फैन है इसमें कितना डस्ट है, इसको भी साफ किया जाएगा। तो इसको पहले ये कनेक्टर निकालिए। और ट्रैक ये कनेक्टर निकालिए, टीजर लीजिए। ये फैन वाली कनेक्टर है ना, इस साइड से पकड़ के निकालिए, इस साइड से टीजर निकालिए। फैन की कनेक्टर है और ये हो गया आपका हार्ड डिस्क वगैरह जो अटैच है, इसका आ गया यहाँ पे आपका हो गया वाईफाई का कार्ड, ठीक है। इसको निकालेंगे, कनेक्टर वायर नहीं पकड़ेंगे, वायर पकड़ेंगे फिर ये दी हो जाएगा, टूट भी सकता है। तो उसको कनेक्टर पकड़ के निकालेंगे। सही है। ये LVDS का निकालेंगे, LVDS का डिस्कनेक्ट करिए। यहाँ पे स्क्रीन का जो होता है LVDS कनेक्टर्स, उसको हम रिमूव कर रहे हैं। स्टिकर सटा होता है, ठीक है। LVDS डिस्कनेक्ट हो गया।